चलो भाई। वो क्या हो गया? चलो भाई। वो क्या हो गया? वो खांसी आ रही है यार। वो भाई चलो क्या भाई। खाते हो? मोबाइल चला रहा है। चलो भाई। चलो भाई। चलो भाई। चलो भाई। वो पकड़ लिया यार, क्या परेशान कर दिए यार। बस यार आज ऐसे डॉक्टर के दौरे थे, उनके चलने आज खांसी का इलाज करवाना है। चलो भाई। जाओ जाओ जाओ। चलो भाई। चलो भाई। चला जा, वो जा पकड़ते हो जा। पकड़ ली इसको मैं। भाई यार इसकी खांसी ना परेशान है भाई, हेलमेट उड़ा देता हूँ इसे। चलो भाई। चल चलो डॉक्टर के लेकर तो चल रहे थे। डॉक्टर के दौरे चलो ज्यादा हो रही है ना, खांसी ना परेशान कर दी है इसकी। चल